पिछले कुछ दिनों से इंटरनेट पर एक वीडियो वायरल है जिसमें एक लड़की को गोल्डन बर्ड अपने ऊपर लिए हुए पानी के ऊपर हवा में उड़ रही है। ये बहुत ही खूबसूरत और अट्रैक्टिव राइड है जिस पर सवार होकर आप ब्यूटीफुल माउंटेन्स, हरी भरी वादियाँ और नीचे झिलमिलाता पानी देख सकते हो। स्टनिंग लुक में गोल्डन बर्ड को डिजाइन किया गया है। आप भी इस राइड का मजा ले सकते हो। ये प्लेस चाइना में है। ये चाइना की होंगशी प्रोविंस होबे जिसके तरफ यांगसी रिवर बहती है। यहाँ के ब्यूटीफुल माउंटेन्स जीशाई जिसके 3 तरफ पानी है और ये बहुत ही खूबसूरत इलाका है और नवंबर में यहाँ पर बहुत से टूरिस्ट विजिट करते हैं।